ड्राइवर गाड़ी निकालो। मेम साहब, अभी तो मैं रोटी खा रहा था। आज सुबह से कुछ खा के भी नहीं आया। कोई बात नहीं, तुम रोटी खा लो फिर गाड़ी निकाल देना। जी अच्छा, खाना खाने के बाद मैं आपको ले चलूँ। मैम कहती, ये सूखी रोटी क्यों खा रहे हो? ड्राइवर कहता, सब्जी बहुत महंगी है और मेरे घर पे भी कोई नहीं रहता है। फिर मैम कहती, तुमने मुझे कभी ये बताया भी नहीं कि तुम सिर्फ रोटी खाते हो। रुको, मैं सब्जी लेकर आती हूँ। तभी ड्राइवर कहता, आप रहने दीजिए, और कहता, चाबी दे दीजिए, मैं अभी गाड़ी निकालता हूँ। मैम चाबी देकर चली जाती है। कुछ देर बाद ड्राइवर खाना खाकर पीछे देखता है और उसे टिफिन और एक लेटर दिखाई देता है। उसमें जो लिखा था उसे देखकर आपके तो होश उड़ जाएंगे। बेटा मुझे इग्नोर मत करना, आज जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसको 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। यकीन ना हो तो करके देख लो, और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना। लेटर में लिखा था, मैं आपकी छोटी बहन जैसी हूँ, तो मैं आपके लिए कल से खाना लेकर आऊंगी। लड़का बहुत खुश हो जाता है।